Hello everyone, welcome back to my channel and guys in today's video I'm going to organize my fridge. सो गाइस आज की वीडियो में मैं अपनी फ्रिज का करने वाली हूँ ऑर्गेनाइजेशन। आई होप आप लोगों को भी इससे कुछ आइडिया मिलेगा कि हमें अपनी फ्रिज को किस तरह से ऑर्गेनाइज करके रखना चाहिए, जिससे कि जो हमारी चीज़ें होती हैं वो अच्छे से ऑर्गेनाइज रहे एंड एक्स्ट्रा स्पेस भी क्रिएट रहे, जिससे हम एक्स्ट्रा लेफ्ट ओवर फूड भी वहाँ पे रख पाएँ। सो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि मैं अपनी फ्रिज को किस तरह से ऑर्गेनाइज रखती हूँ एंड आई होप आप लोगों को भी इससे कुछ आइडिया मिलेगा। एंड अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। So everyone, without any further ado, let's get started. सो गाइज़ यहाँ पे मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि मैं अपनी फ्रिज का ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से करती हूँ एंड आई होप आप लोगों को भी कुछ आइडिया मिलेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, इस तरह की जो मैट्स आते हैं वो सबसे पहले आपको अपने फ्रिज में ज़रूर डालना चाहिए। तो इस तरह से ही मैं अपनी फ्रिज में डालती हूँ, जिससे कि जब भी कोई चीज़ गिरती है तो इन मैट्स के ही ऊपर गिरेगी, आपकी जो फ्रिज है वो गंदी नहीं होगी। तो आपको इसको निकाल के साफ़ कर देना है, तो इससे आपकी फ्रिज का लुक है वो भी बहुत सुंदर लगता है एंड आपकी फ्रिज जो है वो गंदी भी नहीं होती है। तो इस तरह से मैं मैट्स यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने मैट्स को इस तरह से बिछा दिया है। एंड जैसे कि गाइस हम लोग जो है स्पाइसेस जो हैं वो फ्रिज में स्टोर करते हैं, जैसे कि रायता मसाला, छोले मसाला, पाव भाजी मसाला, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग स्टोर करते हैं। तो आपको कभी भी खुला इसको नहीं स्टोर करना है, आपको हमेशा कंटेनर्स यूज़ करने हैं एयर टाइट, जिससे जो स्मेल होती है मसालों की वो पूरी फ्रिज में ना जाए। एंड इस तरह की जो मैंने आपको एक हॉल में शेयर किया है कि इस तरह के बॉक्सेस मैंने मंगाए थे एंड स्टोरेज बॉक्सेस मैंने मंगाए थे, इसके अंदर आपको इस तरह के बॉक्सेस मिलते हैं। तो इन बॉक्सेस को मैं अपनी फ्रिज के लिए किस तरह से यूज़ करती हूँ मैं आपको बताती हूँ। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे ले लिए हैं इस तरह के टिश्यू पेपर। सबसे पहले मैं नीचे लगा दूंगी, जिससे जो भी गंदगी हो वो नीचे से डिब्बे ना ख़राब हो। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से लगा दिया है एंड आप लोग देख सकते हो मैंने सारी सब्जियों को इनमें इस तरह से स्टोर कर दिया है। एंड अब मैं जो हमारी वेजिटेबल बास्केट होती है नीचे, तो उसमें मैं इस तरह से इनको रख दूंगी। इससे क्या होता है, जो आपकी सब्जियां होती हैं वो बिल्कुल एक तरह से सेट रहती हैं एंड इधर उधर बिल्कुल भी नहीं होती हैं। जो टमाटर वगैरह होते हैं कभी कभी दब के नीचे ख़राब हो जाते हैं, वो भी बिल्कुल नहीं होता है। एंड गाइज बहुत से लोग जो होते हैं वेजिटेबल एंड फ्रूट स्टोरेज बैग्स यूज़ करते हैं। उन बैग्स को यूज़ करने से क्या होता है, जैसे कि जो टमाटर होते हैं कभी कभी वो दब जाते हैं तो वो ख़राब हो जाते हैं एंड आपकी जो बास्केट होती है वो भी गंदी हो जाती है। तो एक डिसएडवांटेज है उसका। एंड गाइज इस तरह से ऑर्गेनाइज करने से क्या होता है, जब भी आप एक इसमें से बॉक्स निकालोगे तो आपकी जो बास्केट है वो बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी। एंड जो आपने नीचे टिश्यू पेपर लगाए हैं इन बॉक्सेस से, इससे आपके बॉक्स भी गंदे नहीं होंगे एंड आपको जस्ट चेंज करना होता है वो टिश्यू पेपर। एंड गाइज देखने में भी बहुत ही सुंदर एंड बहुत ही ऑर्गेनाइज लगती हैं। तो मैंने इस तरह से अपनी वेजिटेबल बास्केट को इस तरह से ऑर्गेनाइज किया है एंड मैंने इस तरह से अपनी शेल्फ्स को ऑर्गेनाइज किया है, जिससे कि मैंने स्पेस आगे को छोड़ रखी है हर शेल्फ में, जिससे कि जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो आप रख सकते हो। एंड जैसे कि जो लेफ्ट ओवर फूड होता है तो अब वो आप यहाँ पे रख सकते हो। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे थोड़ी थोड़ी स्पेस छोड़ी हुई है, जिससे आप एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे रख सकते हो। एंड आप लोग देख सकते हो जो मेरी बास्केट है वो कितनी सुंदर लग रही है इन बॉक्सेस की वजह से। एंड आपकी जो सब्जियाँ हैं वो भी बिल्कुल ख़राब नहीं होती हैं। तो गाइज यहाँ पे मैंने फर्स्ट शेल्फ में सबसे पहले रखे हैं छोटी सी बास्केट में लेमन्स, जो यहाँ पे नींबू होते हैं वो मैंने फॉइल पेपर में रैप करके रखे हैं, जिससे जो नींबू होते हैं वो ख़राब नहीं होते हैं। 1 महीने तक आराम से आपके नींबू बिल्कुल ख़राब नहीं होते इस तरह से रखने से। एंड यहाँ पे मैंने रखे हैं लड्डू, जैसे कि मेरे पापा को लड्डू बहुत पसंद है, तो यहाँ पे मैंने लड्डू रखे हैं। एंड यहाँ पे जो स्पेस है वो आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपकी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको रखने के लिए। एंड मैंने सेकंड शेल्फ को इस तरह से ऑर्गेनाइज किया है। इस तरह से बास्केट ली है मैंने लंबी, जो मैंने आपको हॉल में दिखाई थी। एंड यहाँ पे मैंने रखे हैं सारे पिज़्ज़ा सॉस एंड सारी सीजनिंग, जैसे कि रेड चिली फ्लेक्स हो गई या फिर ऑरिगेनो हो गया, या फिर जैसे कि जो पिज़्ज़ा स्पाइस मिक्स आता है। एंड यहाँ पे मैंने रखा है जिंजर गार्लिक पेस्ट। एंड यहाँ पे मैंने रखा है जैसे कि आप लोग देख सकते हो जैम, तो यहाँ पे जैम रखा है। एंड यहाँ पे मैंने रखी है कॉफ़ी, जो मेरी ऑल टाइम फेवरेट है। मैंने बचपन से ही कभी भी चाय नहीं पीती हूँ, मेरी जो फेवरेट है वो कॉफ़ी है। मैं कोल्ड कॉफ़ी या फिर हॉट कॉफ़ी जो भी मुझे सही लगता है वो मैं पी लेती हूँ, पर मैं चाय कभी भी नहीं पीती हूँ। तो यहाँ पे मैंने रखी है इस तरह से पैक करके पनीर। एंड यहाँ पे मैंने रखा है दही, तो इस तरह से आप रख सकते हो। एंड गाइज यहाँ पे मैंने इस तरह के बॉक्स में, जो कि एयर टाइट है, इससे आपकी जो हरी मिर्च होती है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू में इस तरह से रैप करके इनको रख दिया था, जिससे जो आपकी हरी मिर्च होती है वो काफ़ी टाइम तक रहती है। आपको जस्ट ऊपर का जो उसकी डंडी होती है वो तोड़ देनी है एंड इस तरह से आपको स्टोर कर लेनी है, तो काफ़ी टाइम
टाइम तक चल जाती हैं। एंड यहाँ पे मैंने नीचे रखी हुई है बर्फ़ी, तो यहाँ पे मैंने इस तरह से बर्फ़ी रखी हुई है, जैसे कि जो आ जाते हैं गेस्ट वगैरह उनके लिए। एंड हमारे घर में भी मीठा पसंद है सबको, इसलिए गाइस हमेशा मेरी फ्रिज में कुछ ना कुछ मीठा रहता है। एंड नेक्स्ट शेल्फ को मैंने इस तरह से ऑर्गेनाइज़ किया, इस तरह से बास्केट में मैंने फ्रूट्स रखे हुए हैं। जैसे कि डेली यूज़ में हम लोग फ्रूट्स खाते हैं, तो यहाँ पे फ्रूट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं हमारे हेल्थ के लिए, तो आपको ज़रूर खाने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने फ्रूट्स स्टोर करके रखे हुए हैं। एंड इस तरह की बास्केट में मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा बेस, मफ़िन्स, चीज़ एंड यहाँ पे पॉपकॉर्न, केक एंड जैसे इडली और डोसा का जो मिक्स आते हैं, जिससे आपको इंस्टेंट जो बन जाते हैं। कभी कभी बहुत ही मन करता है कि हमको इडली डोसा खाना है, पर उसके लिए हमको पहले से दाल वगैरह भिगोनी होती है, तो इस तरह के मिक्स से आप फटाफट से बना सकते हो थोड़ी देर में। तो इस तरह से मैं रखती हूँ हमेशा। एंड इस तरह की स्पेस को मैंने यहाँ पे खाली कर दिया है, जो मैंने पनीर और दही रखा है। अगर आपको एक्स्ट्रा स्पेस क्रिएट करनी है तो आप इस तरह से कर सकते हो। कभी कभी कुछ एक्स्ट्रा बच जाता है, तो आपको एक एक्स्ट्रा स्पेस क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पे दही और पनीर को शिफ्ट कर दिया था। एंड यहाँ पे मैंने नेक्स्ट शेल्फ को इस तरह से ऑर्गेनाइज किया है, जो बिल्कुल बास्केट के ऊपर होती है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह के बॉक्सेस में इस तरह से पोहा एंड इसमें बेसन रखा हुआ है, जैसे कि मॉनसून चल रहे हैं। एंड मॉनसून में जो बेसन वगैरह होते हैं, रवा वगैरह होते हैं, वो जल्दी खराब हो जाते हैं, तो आपको इस तरह से एयर टाइट कंटेनर में इनको रख देना है। एंड मॉनसून में ये सब चीज़ें हमेशा फ्रिज में ही रखनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने रखी है ब्रेड एंड यहाँ पे इस तरह का ही एक और कंटेनर है, उसमें मैंने रखे हैं सारे मैगी, पास्ता एंड जो भी जैसे जो हम लोग स्नैक्स वगैरह यूज़ करते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे रखे हैं, जैसे कि सेवई है, मैगी है, पास्ता है। तो मैंने यहाँ पे एयर टाइट कंटेनर में इसको रखा है। एंड इस तरह के कंटेनर काफ़ी यूज़फुल होते हैं। एंड जो इसके अंदर कंटेनर्स थे उसको मैंने बास्केट में यूज़ किया है, आप लोग देख सकते हो इस तरह से। तो ये वाले कंटेनर आप दो तरह से यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरी जो बास्केट है वो बहुत ही ऑर्गेनाइज लग रही है। एंड गाइस जो फ्रिज का डोर होता है, उस साइड की जो शेल्फ होती है, वो मैंने कुछ इस तरह से ऑर्गेनाइज की है। तो यहाँ पे मैंने सारा कुछ रखा हुआ है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। एंड गाइस जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैंने कुछ लिपस्टिक वगैरह भी रखी हुई हैं। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट शेल्फ में रखी हुई है ये पनीर, दही एंड कुछ केन्स, जैसे कि कोल्ड ड्रिंक वगैरह, जैसे कोई आ जाता है गेस्ट, एंड मैं भी कभी कभी पी लेती हूँ। तो जैसे कि यार नेक्स्ट शेल्फ में इस तरह से मैंने यहाँ पे सारी अपनी लिपस्टिक एंड फाउंडेशन वगैरह जो मैं कभी कभी यूज़ करती हूँ, तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। तो इस तरह से मैंने इसको ऑर्गेनाइज़ किया है। एंड यहाँ पे मैंने रखा हुआ है इस वाली बॉटल में, जो ग्लास बॉटल्स होती हैं, छाछ। एंड यहाँ पे मैंने इस वाली बॉटल में रखा हुआ है पानी। एंड यहाँ पे मैंने रखा हुआ है हर्शीज़ का सिरप। एंड यहाँ पे मैंने रखा हुआ है ये वाला जूस, जो कि रियल का है, पाइनएप्पल जूस मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो यही मेरे फ्रिज में हमेशा रहता है। एंड यहाँ पे मैंने रखा हुआ है मिल्क। तो जैसे इस तरह के जो जग होते हैं वो काफ़ी स्पेस बचाते हैं, तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो मिल्क स्टोर करने के लिए। एंड यहाँ पे मैंने नीचे वाली शेल्फ में रखी हुई है ये वाली शेज़वान चटनी एंड मेयोनीज़ एंड जैसे कि जो भी सॉसेस होते हैं, सोया सॉस, विनेगर एंड ये सब, जैसे कि रेड चिली सॉस हो गया, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने विनेगर रखा है एंड यहाँ पे मैंने सोया सॉस रखा है, यहाँ पे रेड चिली सॉस रखा है एंड ये वाला भी सोया सॉस है। एंड यहाँ पे मैंने फ्रेश क्रीम रखी है। तो मेरे पास सारी कुछ इस तरह की चीज़ें अवेलेबल रहती हैं, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें बनाती रहती हूँ, मुझे बहुत ही शौक है। तो यहाँ पे मैंने रखे हुए हैं सारे ड्राई फ्रूट्स एंड जैसे कि हो गए मूंगफली के दाने होते हैं वो हो गए, एंड यहाँ पे रवा रखा है मैंने। एंड इस तरह के मैंने जो सफल मटर आती है वो भी रखी हुई है, जैसे कि हम लोग कभी कभी खिचड़ी बनाते हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने रखा हुआ है अमूल बटर। एंड ये बटर जो होता है वो हमेशा फ्रीज़र में ही रखना चाहिए, जैसे कि आप लोग देख सकते हो उसमें इंस्ट्रक्शन भी दी हुई है, जैसे रेफ्रिजरेटेड एट 4 डिग्री और बिलो। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इसको रखा हुआ है फ्रीज़र में। एंड इस तरह से आप इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हो कि आपको कौन सी चीज़ कहाँ पे स्टोर करके रखनी है, किस टेम्परेचर में रखनी है। तो यहाँ पे मैंने रखे हैं इस वाली बास्केट में कुछ आइसक्रीम्स जो मेरे फेवरेट हैं एंड मेरे पापा के फेवरेट हैं एंड हम सबके फेवरेट हैं। तो यहाँ पे मैंने रखी हुई हैं कुछ आइसक्रीम्स, जैसे कभी कभी हम लोगों को क्रेविंग होती है आइसक्रीम्स की एंड हमारे फ्रिज में अवेलेबल नहीं होती है, तो हमारा मन जो होता है वो ख़राब हो जाता है। तो आपको इस तरह से थोड़ी बहुत आइसक्रीम रखनी चाहिए अपनी फ्रिज में, तो मैं हमेशा रखती हूँ। एंड यहाँ पे मैंने इस तरह के बाउल में रखी हुई है जो आइस होती है उससे फ्रीज़ होने के लिए, क्योंकि मुझे ज़्यादा आइस की जैसे ज़रूरत होती है। जैसे कभी मैं मैंगो शेक वगैरह बनाती हूँ, बनाना शेक बनाती हूँ, तो मैं काफ़ी ज़्यादा आइस डालती हूँ, तो आइस क्यूब से मेरा काम नहीं चलता है। तो ये वाली आइस क्यूब वाली जो ट्रे थी वो मैंने निकाल दी थी, जिससे कि जो एक्स्ट्रा स्पेस है वो यहाँ पे क्रिएट हो सके। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से यहाँ पे निकाल दी थी। एंड इस वाली शेल्फ को मैंने इस तरह से ऑर्गेनाइज़ किया है। एंड जो चॉकलेट्स हैं वो मेरी फेवरेट हैं, तो मेरे फ्रिज में हमेशा आपको चॉकलेट्स मिलेंगी। एंड मेरी जो सबसे ज़्यादा फेवरेट हैं वो है मिल्की बार एंड किटकैट, ये दोनों चॉकलेट्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो यहाँ पे मैंने जैम्स एंड कुछ चॉकलेट्स वगैरह रखी हुई हैं, तो आप लोग देख सकते हो। एंड यहाँ पे मैंने डेयरी मिल्क की भी रखी हुई है, जैसे कि डेयरी मिल्क तो ऑल टाइम फेवरेट होती ही है सबकी, पर मेरी जो दो सबसे ज़्यादा फेवरेट हैं वो है किटकैट एंड मिल्की बार। तो ये वाली मिल्की बार मुझे बचपन से ही बहुत ज़्यादा पसंद है, स्कूल टाइम पे भी मुझे बहुत पसंद थी। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से जो
स्पाइसेस होते हैं जो कम यूज़ होते हैं वो सारे रखे हुए हैं। इस तरह से मैंने ऊपर चिट लगा दी है जिससे आपको कन्फ्यूज़न ना हो कि कौन से कंटेनर में कौन सा मसाला है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इनको स्टोर करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे काफ़ी ऑर्गेनाइज एंड काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। तो इस तरह से आप कर सकते हो। एंड कभी भी आपको स्पाइसेस खुले नहीं रखने हैं जिससे कि जो स्मेल होती है वो पूरी फ्रिज में आ जाती है। तो इसलिए आपको हमेशा बंद करके रखने हैं। तो ये है मेरी फ्रिज एंड इसका मैंने मेकओवर किया था, उसकी मैंने वीडियो भी अपलोड की थी। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ओवरऑल लुक जो मेरी फ्रिज का है वो इस तरह का लग रहा है। तो इस तरह से मैंने अपनी फ्रिज को किया है ऑर्गेनाइज। एंड गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने कुछ एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ पे क्रिएट करके रखा है जिससे जो लेफ्ट ओवर फूड होता है या फिर जो एक्स्ट्रा आइटम्स होते हैं वो आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने अपनी फ्रिज को किया है ऑर्गेनाइज। आई होप आप लोगों को पसंद आई हो। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।